आज की जो वीडियो है टुल्लू पंप पानी मोटर के ऊपर। दोस्तों अक्सर ऐसे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं टुल्लू पंप पानी मोटर में जो कि सिर्फ एक गुनगुनाहट की आवाज कर रही है, लेकिन ये जो पानी मोटर आप देख पा रहे हैं वो नहीं चल रहा है। कहीं आपके पानी मोटर में भी कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स होंगी तो बहुत सिंपल और सरल तरीके से अपने पानी मोटर की प्रॉब्लम को खुद से घर पर ही सॉल्व कर पाएंगे। मैं बताऊंगा ऐसे सिंपल टिप तरीके। मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं दोस्तों, तो हमारे वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन है, दबाकर ऑन कर ले, साथ ही साथ बेल की घंटी को दबाएं, आल की निशान ओके करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। क्योंकि हम लाते हैं इलेक्ट्रॉनिक एंड घरेलू उपकरण मशीनों को सिंपल तरीके से घर पर ही बनाने के वीडियो अपलोड करते रहते हैं। दोस्तों ये जो टुल्लू पंप देख पा रहे हैं इसमें प्रॉब्लम्स ये है कि इसको बिजली की बोर्ड में लगाने पर सिर्फ गुनगुना रही हैं और चल नहीं रहा है। मैं इस वीडियो में आपको 100% प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा कि प्रॉब्लम क्या है और कैसे आप अपने टुल्लू पंप की मोटर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये है इसकी बिजली की वायर, देख पा रहे हैं। टुल्लू पंप की जो दो वायर हैं इसको बिजली के बोर्ड पे लगाते हैं, फिर देखते हैं यहाँ पर हमारी जो टुल्लू पंप है वो चलता है या फिर नहीं। ये देखिए, कैमरा थोड़ा सा तो छोटा करते हैं। ये बिजली की बोर्ड है, टेंशन बोर्ड, स्विच हमने ऑफ रखा है। अब इसकी एक एक वायर को यहाँ पर देखिए हम लगाते हैं। ये हमने लगा दिया और यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर दूसरी वायर को लगा दिया। अब जैसे ही हम इसके स्विच को ऑन करते हैं, ये देख पा रहे हैं, स्विच को हम जैसे ही ऑन करते हैं तो मोटर यहाँ पर सिर्फ गुनगुना रही है लेकिन चल नहीं रहा है। तो आखिर प्रॉब्लम क्या है, आइए मैं यहाँ पर बिल्कुल प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। कैमरा जूम करते हैं। देखिए, हर मोटर की जान होती है उसकी कैपेसिटर। देख पा रहे हैं दोस्तों, कई बार ऐसे होते हैं कि कैपेसिटर की वायर निकल जाए या फिर कैपेसिटर पूरी खराब हो जाए तो जो मोटर है वो नहीं चलता है तो गुनगुनाने लगता है। तो उस कंडीशन में सिंपल क्या करेंगे, उसकी कैपेसिटर की जो दोनों वायर है उसको खोलेंगे इस तरीके से। ये देख पा रहे हैं, ये कैपेसिटर की दोनों वायर इसको बिजली की बोर्ड पे लगानी है ऐसे। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से करनी है। उसके बाद दोनों वायर को आपस में जुड़ाकर देखनी है। ये अगर ऐसे फटाकेदार उसमें से साउंड आती है तो कैपेसिटर ठीक है, लेकिन साउंड ही नहीं आती है तो खराब है। उस समय आप अपने पानी मोटर टुल्लू पंप की जो कैपेसिटर की नंबर देखकर सेम नंबर वाली कैपेसिटर मार्केट से लानी है। और यहाँ पर देखिए मैं प्रैक्टिकली दिखाता हूँ क्योंकि वीडियो में दिखाने के लिए हमने इसकी एक तार खोल रखा था। अब देखिए, ये कैपेसिटर हमारा चालू है और यहाँ पर हम इसकी दोनों वायर को कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों देख पा रहे हैं, हमने इसमें दोनों वायर को देखिए जोड़ दिया है। ये अब इसको चालू करके देखते हैं क्या हमारी पानी मोटर चलती है या फिर नहीं चलती है। ये देखिए, बिजली की बोर्ड पे लगाते हैं। देखिए, बिजली की बोर्ड पे लगाया, स्विच ऑन किया तो पानी मोटर जो है चालू हो गई। इस तरीके से आप अपने टुल्लू पंप पानी मोटर की जो कैपेसिटर है उसको चेक कीजिए। हो सकती है वीक हो गई हो, खराब हो गई हो, जिसकी वजह से सिर्फ पानी मोटर गुनगुना रही है और चल नहीं रहा है। ऐसे प्रॉब्लम को अपने ही घर में बिना किसी टेक्नीशियन हेल्प के काफ़ी सिंपल और सरल तरीके से ठीक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर से लाएंगे नई वीडियो नई जानकारी लेकर।